हाय फ्रेंड, गुड मॉर्निंग। अभी बज रहे हम लोग का 6:20। ये मेरा फ्रेंड आकाश है। अभी हम लोग जा रहे हैं जो कल खेत पे जो धान काट के निकाले थे वो सबको आज धान और उसका जो धान का जो गश था उसको अलग करेंगे। अभी हिंदी में क्या बोलते हैं पता नहीं, उड़िया में तो धान मुंडो जो ऐसे बोलता है ना। हाँ, तो उसको अलग करेंगे। तो मतलब ज़्यादा अगर धूप का टाइम में निकालने से मतलब ज़्यादा उसमें मेहनत होता है ना, तो ठीक नहीं होता। अब सुबह सुबह का टाइम में धूप भी नहीं होगा, अगर वो लोग करेंगे काम तो उनके लिए सुविधा होता है। अभी का टाइम में वो लोग आराम से कर सकते हैं वो काम। थोड़ा स्पीड करने पड़ता है, 1-2 घंटे के अंदर उसको कंप्लीट करने पड़ता है। तो उसके लिए ये टाइम उन लोग के लिए अच्छा है। तो चलिए अभी देख के आते हैं कि कैसे निकाला जाता है। अभी के लिए फ़िलहाल हम लोग का वीडियो में बने रहिए। अभी धान का खेत पे हम लोग पहुंच चुके हैं। अभी चल रहा है, काम स्टार्ट हो चुका है। जो मतलब धान को निकालने वाला काम, जो मतलब धान से उसको धान का गच को जो अलग करते हैं वो स्टार्ट हो चुका है। चलिए हम लोग भी अभी थोड़ा बहुत देखते हैं कि कैसे होता है, कैसे निकाला जाता है। चलिए, ये हमारा ही साइड से धान को अंदर डालते हैं। आगे तरफ जो निकल रहा है उसमें उसका जो खूटी है वो निकल जाता है और उसका पीछे साइड धान निकलता है। निकल रहा है इधर से। और ऊपर से ये जो गोटा वाला लंबा वाला जो पुआल होता है वो निकल रहा है और नीचे में जो छोटा छोटा दाना, छोटा छोटा पुआल। उधर जो डाल रहे धान का गस सब उधर से कुट्टी से अलग होकर इधर धान को निकल जा रहा है। अब काम भी अच्छा ठीक ठाक चल रहा है, स्पीड ही चल रहा है काम। लगता है बहुत जल्द ही, अभी करीब 20 से 30 मिनट के अंदर ख़त्म हो जाना चाहिए। बहुत ज़्यादा काम ख़त्म हो चुका है। अभी आधा सूधा हल्का फुल्का बचा हुआ है, वो भी कंप्लीट हो। वीडियो अगर अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबाइए। फिर मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ। अभी के लिए जय किसान, जय जवान, जय हिंद, जय भारत।